हाय गाइस, सबसे पहले स्वागत है आपके प्यारे चैनल वीडियो पे। तो चलिए आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो आज की वीडियो में कुछ ऐसा करने वाले हैं कि हम जंगल सफारी जाने वाले हैं। जी हाँ गाइस, जंगल सफारी की खूबसूरती देखिए।
ये देख रहा है, मजा आ रही है यार म्यूजिक में। हाँ ही दर्शन देवा थी मतलब इसने दर्शन देता है छोटे जगह है ना, एकदम कोई खाला उड़ के देंगे तो इसे नहीं लगता। जंगल में किस तक खूबसूरती दिखती है। वो कल दर्शन करे नहीं है, कहा तरी से कहाँ है यार दर्शन? हाँ यहाँ थे, टिकट होएगा दो ठो लेकिन ये भालू से नहीं छूटे वो मैं गलत वाला मार गया यार। दोनों रंग की भाई गजब मार पीट चले थे भाई, गजब कछुआ यही थे, करना क्या यार।